हेलो एंड वेलकम टू नवकार सिस्टम्स। इस वीडियो में आपको कैसे मोबाइल का नंबर ऐड करना है वो बता रहे हैं। हमने सिस्टम ऑन कर लिया है, सायरन हमने डिटैच कर रखा है ताकि हमें डिस्टर्बेंस ना हो। अब हम पहला नंबर ऐड कर रहे हैं, हैश 1 और फिर हैश 999663567। ये नंबर हमारा ऐड हो गया है। इसी तरीके से हम हैश 2 फिर 10 डिजिट मोबाइल नंबर और फिर हैश दे सकते हैं। इसी तरीके से हम 5 नंबर ऐड कर सकते हैं। अब हम सिस्टम को आर्म कर देते हैं और इसके बाद हम सायरन को प्ले करते हैं। और अब ये सिस्टम पर कॉल आएगी, हमारे मोबाइल पर कॉल आएगी, जिसमें कि ये कॉल आ गई है और उसे पिक कर लेते हैं। और ये वो इसमें सिस्टम में साउंड आएगा जिसमें कि इंडिकेट होगा कि ये तो ये हमारा सिस्टम हमारा वर्क कर रहा है। तो इसी को अब हम डिसआर्म कर देते हैं और हम कॉल डिस्कनेक्ट हो गई है हमारी। हम चाहे तो इसी नंबर को दोबारा से कॉल बैक भी कर सकते हैं, जो हमारा ये लेटेस्ट नंबर है, और ये आपको वेरीफाई हो जाएगा कि ये कॉल इसी सिम पर ये जा रहा है। और एक कॉल पिकअप हो जाएगी। दिस वॉज इट, थैंक यू।